Hello students, a very good morning to all of you. This is Vibha. Today I am here with a new topic, that's name antonyms. Plus you will find that it is a new word, but it is not new. It is the similar word for opposite. आपने अपोजिट वर्ड सीखे होंगे प्रीवियस क्लास में. सो अपोजिट्स को हम दूसरी लैंग्वेज दूसरे वर्ड में एंटोनिम्स भी बोलते हैं. गॉट इट? सो डोंट बी कन्फ्यूज हेयर. You are going to learn here opposites of few words. The another name you learned here, which what is the another name of the opposite? The another name of the opposite is antonyms. Got it? आप उसको antonyms भी बोल सकते हैं और उसको opposite words भी कह सकते हैं. So let's start. What is the first word? First word is good. What is the meaning of good? Good means होता है अच्छा. The opposite of the good is bad. Bad means bura. The second word is happy. What is the meaning of happy? Happy means khush. And the opposite of the happy is sad. Sad means dukhi hona. Got it? After that, the third word is full. What is the meaning of full? Full means hota hai bhara hua. Koi cheez kehte hain, the glass is full, my bag is full. Got it? Uska opposite kya hoga? The opposite or antonym of that word is empty. Empty means khali karna. Empty your bag, empty bottle, I have empty tiffin, or another words. So got it? What is the difference between full and empty? Full ka antonyms kya hai? Empty. The next word is wet. What is the meaning of wet? Means gila, and dry means sukha. Then opposite of the wet is dry. What is the next word? Old. What is the meaning of old? Old means boodha, boodha insaan. ठीक है, जो बूढ़े हो जाते हैं उनको old बोलते हैं. Old man, जैसे आपके grandmother होते हैं, grandfather होते हैं, old होते हैं. And the opposite of this word is young. Young means जो लोग यंग होते हैं, मतलब युवा होते हैं, जिनकी एज कम होती है, जो लोग बूढ़े नहीं होते. ठीक है. आफ्टर दैट द नेक्स्ट वर्ड इज राइट. राइट का अपोजिट है आपका लेफ्ट. क्लास राइट समटाइम्स राइट हैज़ टू मीनिंग्स. राइट का मीनिंग एक होता है आपका राइट हैंड, लेफ्ट हैंड. मैम जैसे बोलती हैं आपके राइट साइड टर्न लीजिए, लेफ्ट साइड टर्न लीजिए. ठीक है. राइट का मीनिंग करेक्ट भी होता है. जहाँ पर राइट का मीनिंग करेक्ट के सेंस में होगा उसका अपोजिट होगा रॉन्ग. ठीक है. तो ये आप ध्यान रखिएगा, राइट के दो अपोजिट हो सकते हैं. मीनिंग डिपेंड करता है कि आप किस सेंस में बोल रहे हो. अगर आप हैंड के सेंस में बोल रहे हो तो राइट का लेफ्ट होगा, या फिर साइड के लिए बोल रहे हो तो राइट का लेफ्ट साइड. बट इफ़ यू आर सेइंग दैट राइट मीन्स करेक्ट, देन द अपोजिट विल बी रॉन्ग. गॉट इट? द नेक्स्ट वर्ड इज स्ट्रॉन्ग. What is the meaning of strong? Strong means takatwar, and the opposite is weak. After that, poor. Poor means gareeb, and iska antonym kya hua? Rich. Rich means ameer, jiske paas bahut paisa ho. Clean. Clean means saaf, or dirty means you know it well. Dirty means ganda. Beautiful. Beautiful means sundar, and what is the meaning of ugly? Ugly means jo sundar na ho. Theek hai, jo dekhne mein sundar na lagta ho. So what is the antonym of beautiful is ugly. What is the meaning of friend? You know very well. Friend means aapke dost, and opposite of this word, friend ka opposite kya hota hai? Enemy. Enemy means jo hamara dushman ho, jo humse ladai karta ho, hame acche se treat nahi karta ho, usko hum bolte hain enemy. The next word is cold. What is the meaning of cold? Means thanda. And what is the opposite is hot. Cold, hot. After that, the next word is easy. Easy means आसान. And easy कहते हैं ना, क्वेश्चन पेपर बहुत ईजी था. एंड द नेक्स्ट द अपोजिट इज टफ आ गया. आज का पेपर बहुत कठिन था, हार्ड भी बोलते हैं. ठीक है, इसका अपोजिट आप हार्ड भी लिख सकते हो, HARD, हार्ड. ठीक है. द नेक्स्ट वर्ड इज टॉल. वट इज़ द मीनिंग ऑफ टॉल? टॉल मीन्स लंबा, एंड उसका स्मॉल क्या होगा? शॉर्ट. जैसे जिराफ क्या होता है? जिराफ इज़ अ टॉल एनिमल, लंबा होता है. एंड यू कैन से योर कैट इज़ शॉर्ट हाइटेड. ठीक है, तो शॉर्ट होती है, वो छोटा सा एनिमल है. आफ्टर दैट द नेक्स्ट वर्ड इज़ फैट. फैट मीन्स मोटा, एंड द अपोजिट ऑफ दिस वर्ड इज़ थिन. ठीक है, थिन मीन्स पतला. द नेक्स्ट वर्ड इज़ फास्ट. फास्ट आप जानते हो, बहुत तेज़ी से चलना. कहते हैं डोंट रन फास्ट, तेज़ी से नहीं चलो. एंड स्लो, एंड वर्क स्लोली. स्लोली मीन्स स्लो मीन्स धीरे धीरे.
लाउड, लाउड मीन्स जोर से बोलना, चीखना, चिल्लाना, जोर की आवाज़। एंड फिर क्या बोलते हैं, जैसे समटाइम्स मैम कहते हैं डोंट स्पीक लाउडली इन द क्लास, लाउड मीन्स जोर से, चीख कर। एंड सॉफ्ट मीन्स पोलाइटली, अच्छे से। तो अपोजिट हो गए। आफ्टर दैट व्हाट इज़ द मीनिंग ऑफ फ्रंट, फ्रंट मीन्स होता है सामने, एंड बैक मीन्स पीछे। मैम कहती है लुक इन फ्रंट मीन्स सामने देखो, एंड डोंट टर्न बैक, पीछे नहीं मुड़ो, ठीक है। तो फ्रंट का अपोजिट हो गया बैक। द नेक्स्ट वर्ड इज सिक, सिक मीन्स होता है क्लास बीमार, एंड सिक का अपोजिट हेल्दी। बीमार का अपोजिट क्या होगा, जब कोई बीमार होता है तो उसे कहते हैं जल्दी से अच्छे हो जाओ, हेल्दी हो जाओ, तो अपोजिट इज हेल्दी। एंड द लास्ट वर्ड इज बिग, बिग मीन्स बड़ा, एंड स्मॉल मीन्स छोटा। इट इज़ अ बिग लाइन एंड इट इज़ अ स्मॉल लाइन, वॉट इट, इस तरीके से कह सकते हो। इट इज़ अ बिग बॉक्स एंड इट इज़ अ स्मॉल बॉक्स, लाइक got it. So you have to learn all these words, that is antonym or you can say opposite. आज आपने एक नया वर्ड और सीखा है, what is the meaning of opposite, वो antonym, antonym का meaning भी opposite होता है, got it. There are 20 words which I have discussed with you, you have to write down in your notebook and learn them. आई होप यू विल गेट द मीनिंग एज वेल, राइट डाउन द मीनिंग एज वेल योर सेल्फ, अपने आप मीनिंग भी लिखिए ताकि आपको उनके मीनिंग्स भी लर्न हो। थैंक यू, हैव अ नाइस डे।